हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं बैक नेक ब्लाउज डिज़ाइन, जो कि बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। लेस वाले डिज़ाइंस है, डीप नेक ब्लाउज डिज़ाइंस है। सभी डिज़ाइंस बहुत ही सुंदर है। वीडियो को पूरा देखिए। सभी डिज़ाइंस में लेस लगा हुआ है। सभी डिज़ाइंस बहुत ही सुंदर है। रेड वाला ब्लाउज दिख रहा है ना फ्रेंड्स, ये तो न्यू लुक वाला है। सभी डिजाइन्स में लेस लटकन लगे हुए, सभी ब्लाउज में मनी वर्क, आरी वर्क, बहुत सुंदर ब्लाउज है। वीडियो को पूरा देखिए, वॉच करिए। इतने सुंदर और खूबसूरत ब्लाउज की डिज़ाइन सिर्फ मेरे ही वीडियो में आपको देखने को मिलेगी। इसीलिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।